वेलकम बैक टू माय चैनल सरिता लाइफस्टाइल व्लॉग में आपका दिल से स्वागत है। और आज की वीडियो जो है रिक्वेस्टेड वीडियो है और थोड़ा अलग वीडियो है। आज कोई मैं सिक्लोबन नहीं बना रही हूँ क्योंकि आजकल डेली मेरी रिक्वेस्टेड वीडियो ही बन रही हैं, तो आप लोग देखिएगा कि आज चलो मैं बता देती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ हेयर ड्राई ओरिजिनल साउंड के साथ। तो मैं अभी जो है नहा के आई हूँ और अपने बाल जो है मैंने वॉश किए हुए हैं और ये मेरा टाउल है और ये मैं हूँ। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं अपने बाल कैसे ड्राई करती हूँ और उसकी साउंड भी आप लोगों को सुनाऊंगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी, तो आप लोग बने रहिए। और मैं जो है अपने बाल जो है ड्राई करती हूँ टावल से। करते हैं स्टार्ट। आई होप मैं अच्छे से कर पाऊँ। ये देख सकते हैं, मुझे नहीं पता आवाज़ कितनी सुनाई दी होगी आपको मेरे हेयर ड्राई करने का साउंड, लेकिन मेरे हेयर जो है अच्छे से ड्राई हो गए हैं और मैं अब इनको थोड़ी देर इस तरीके से टॉवल लगा के रख दूंगी और तब तक मैं अपना और कुछ काम कर लेती हूँ और मेरे हेयर जो है अच्छे से ड्राई हो जाएंगे।